दोस्तों, एक सहाबी थे हज़रत मुसअब इब्न उमैर, चढ़ती जवानी, बड़े खूबसूरत कपड़े, इतना महंगा जोड़ा मक्के में और कोई नहीं पहनता था जितने मुसअब इब्न उमैर पहनते थे। इतनी आला किस्म की चीज़ें और कोई नहीं खाता था जितनी वो खाते थे, लाडले थे। कलमा पढ़ने आए दारे अरकम में, तो नबी पाक ने फरमाया तू नाज़ो नाम में पला है, इस रास्ते का मुसाफिर कैसे बनेगा? यहाँ तो ठोकरें हैं, यहाँ तो मार खानी पड़ती है, तू कैसे बनेगा? अर्ज़ की या रसूलल्लाह, अब कलमा